वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज मैं आपको फिर से लेकर आ गया हूँ सूरजपुर के एक और बेहतरीन सा वाटरफॉल जिसको कुमेली घाट के नाम से जाना जाता है। यह सूरजपुर का एक वन ऑफ द बेस्ट वाटरफॉल में से एक है कुमेली घाट, जो कि सूरजपुर के पास में है। सूरजपुर से लगभग 20 से 25 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और हम लोग अभी हैं राजापुर गाँव में। और जो ये वाला रूट है जो जाती है सीधा कुमेली घाट। कुमेली घाट यहाँ से लगभग होगा 7 किलोमीटर के आसपास में। और वीडियो बने रहेगा, वीडियो पूरा जल्दी देखिएगा। और मेरे साथ में आए हुए हैं आज 2 ब्लॉगर रायगढ़ से और एक सुरजपुर जिले से आए हुए हैं मेरे साथ में। तो अनूर राजन का ब्लॉग्स हैं और एक है प्रशांत सुत्रा। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो पसंद वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके जरूर बताएं कि वीडियो जैसा भी लगा अच्छा बुरा कमेंट करके जरूर बताएं। तो वीडियो बने रहिए। सो गाइस फाइनली हम लोग पहुँच चुके हैं यहाँ पर कुमेली घाट पे। और इस गांव का नाम है परशुरामपुर। परशुरामपुर गांव में पड़ता है कुमेली घाट, जनपद पंचायत रामानुजनगर और जिला सूरजपुर छत्तीसगढ़। तो यहाँ का कुछ ऐसा सीन है। और अभी बरसात का सीज़न है तो यहाँ पर ज़्यादातर लोग घूमने के जाते नहीं, लेकिन जब यहाँ पर पिकनिक का टाइम रहता है दिसंबर या जनवरी के टाइम पर तो यहाँ पर काफ़ी भीड़ होता है। और अभी यहाँ पर कुछ लोग आए हुए हैं, गाड़ियाँ पार्क है यहाँ पर। और यहाँ पर एक शौचालय बना हुआ है, यहाँ पर एक सामुदायिक भवन भी है। और आगे में है मेरा वाटरफॉल, वहाँ से अभी भी वाटरफॉल की तेज़ आवाज़ आ रही है। और अभी बरसात का सीज़न है तो शायद पानी का जो बहाव है तेज़ होगा। सूरजपुर का खूबसूरत वाटरफॉल में से एक है कुमेली वाटरफॉल। काफ़ी लोग यहाँ पर घूमने के लिए आते हैं। तो दोस्तों चलते हैं नीचे और आपको मैं दिखाता हूँ कि बरसात में अभी कुमेली घाट का सीन कैसा रहता है। अच्छा व्यू है यहाँ का। और अभी काफ़ी तेज़ धूप है तो धूप में हालत ख़राब है, पूरा पसीना पसीना हो गया अपन लोग भी। तो कुछ ऐसा है यहाँ का सीन कुमेली घाट का। और ये मंदिर यहाँ पर। सो गाइस फाइनली आपको दिखाता हूँ कुमेली वाटरफॉल। तो पीछे में है कुमेली वाटरफॉल। तो वहाँ से सीढ़ी बना हुआ उतरने के लिए, तो हम लोग पास से भी जाके और अच्छे से एक्सपीरियंस सेट कर सकते हैं कुमेली वाटरफॉल का। तो चलते हैं आपको भी दिखाते हैं। और यहाँ पर एक छोटा सा वाटरफॉल है। और कुछ ऐसा अभी थोड़ा यहाँ का पानी का लेवल बढ़ गया है अभी बरसात के कारण। कुछ ऐसा है यहाँ का सीन, कितना खतरनाक व्यू देख सकते हैं यहाँ का। तो दोस्तों इधर से पानी आ रहा है और यहाँ से पानी गिरता है जो कि वाटरफॉल बनता है, जिसको कुमेली वाटरफॉल बोलते हैं। और ये प्रशांत सुत्रा जी ब्लॉग करते हुए। दोस्तों चलते हैं नीचे की ओर, फिर आपको मैं दिखाता हूँ नीचे का व्यू, नीचे से व्यू कैसा दिखता है। और पास से आपको एक्सपीरियंस कराता हूँ इस वाटरफॉल का, कुमेली वाटरफॉल। और यहाँ पर एक मंदिर बनाया गया है जहाँ पर शायद कोई शिवलिंग रखा हुआ है, शिवलिंग टाइप का यहाँ पर कुछ रखा गया है। तो ये है, चलते हैं फिर आपको भी नीचे और पास से एक्सपीरियंस कराते हैं कुमेली वाटर। पर लोगों को बदमाशी यहाँ पर लिखा है, कृपया यहाँ गंदगी ना करें। तो न को ऐसे करके मिटा दिया गया, तो यहाँ पर कृपया गंदगी करें अब दिख रहा है। तो वो अब क्या ही बोलें। तो यहाँ का सीढ़ी है, यहाँ से सीढ़ियाँ हैं नीचे जाने के लिए जहाँ से वाटरफॉल देख सकेंगे। और ये रहा वॉच टावर, और यहाँ पर
अपने अनुज आजनिक का ब्लॉग्स देख सकते हैं। वहाँ पर सीढ़ियाँ पर चढ़ चुके हैं ऊपर, एकदम छत से ब्लॉगिंग करते हुए। तो दोस्तों नीचे उतरने के बाद कुछ ऐसा व्यू है, और यहाँ पर भी छोटा छोटा झरना है, एक झरना है, और ये भी एक वाटरफॉल है, छोटा कुमेली वाटरफॉल। और जो बड़ा कुमेली वाटरफॉल है वो है पीछे में। यहाँ पर कुमेली घाट में यहाँ पर कोयला भी पाया जाता है, तो आने वाले टाइम में शायद एक कोल माइंस हो सकता है। तो यहाँ पर कोयला भी निकलना स्टार्ट हो गया है। ये देख सकते हैं पूरा काला काला, लेकिन ये पूरा प्योर कोयला नहीं है। तो अभी से कुछ ऐसा व्यू है कुमेली वाटरफॉल का, और यहाँ से काफ़ी तेज बह रहा है झरना, तो नीचे है पानी और चारों तरफ जंगल ही जंगल। काफ़ी सुंदर सा वाटरफॉल है, और यहाँ पर देख सकते हैं शायद एक कोयला ही होगा। अगर आपको पता होगा तो कमेंट करके बताएं कि ये क्या है। तो दोस्तों अब चलते हैं ऊपर वॉच टावर में, और अब अपना धूप से पूरा एकदम हाल बेहाल है, खतरनाक हालत खराब है। फर्स्ट फ्लोर के बाद कुछ ऐसा भी दिखाई देगा आपको। तो दोस्तों फाइनली हम लोग पहुँच चुके ऊपर में, और अभी यहाँ हवा चल थोड़ा अच्छा लग रहा है, थोड़ा राहत मिला अपने को गर्मी से। और पीछे का व्यू देख सकते हैं कितना खूबसूरत सा, एकदम बेहतरीन सा व्यू हो रहा है यहाँ का व्यू। और चारों साइड में हरियाली, हरा भरा है, चारों साइड जंगल से घिरा हुआ है वाटरफॉल, बहुत सुंदर सा वाटर। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप यहाँ पर ज़रूर आएँ, क्योंकि ये सूरजपुर का सबसे खूबसूरत वाटरफॉल में से एक है। और देख सकते हैं अभी कितना खूबसूरत सा अभी यहाँ का व्यू हो चुका है। अभी वॉच टावर से कितना खूबसूरत सा व्यू दिख रहा है। नीचे भी काफ़ी लोग अभी मछली पकड़ रहे हैं, तो आपको मैं जूम करके दिखाता हूँ। देख सकते हैं वहाँ पर देख सकते हैं तो कितना अभी अपन लोग ऊपर में है। ये देखिए यहाँ पर फिशिंग चालू है, और कितना हम लोग ऊपर में भी देख सकते हैं। साथ में दो हैं, pasand और हमारे विजिट था और अपने राजनिक का ब्लॉग्स, तो चेक कर लेना, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक एक बार मिल जाएगा आपको। और इसी नोट के साथ इस वीडियो करते हैं एंड। अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को कैसा लगा, अच्छा लगा, बुरा जैसा भी लगा आपको कमेंट करके जरूर बताएं, और वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि लोगों को इस जगह के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा पता हो।